अजमेर में लगातार 24 घंटे तक हुई बारिश के कारण शहर की कई जर्जर इमारतों की हालत खराब हो चली है और वह गिरने लगी है। नया बाजार स्थित बादशाह बिल्डिंग के पास जर्जर अवस्था में खड़ी इमारत तेज बारिश के चलते भरभराकर गिर गई। हालांकि भवन के गिरने से कोई हताहत नहीं हुई है। मामले की सूचना मिलते ही स्थानीय पार्षद दीनदयाल शर्मा व नगर निगम प्रशासन मौके पर पहुंचे और हालातों को जायजा लिया और गिरे हुए भवन कैमल बुक को हटाने का काम शुरू कर दिया गया है। पार्षद ने बताया कि जर्जर भवनों की सूचना नगर निगम को दे दी गई थी, लेकिन इसके बावजूद भी नगर निगम द्वारा जर्जर भवन नहीं गिराए गए, जिसके चलते यह हालात बने हुए हैं। गनीमत रही कि कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ। आज नया बाजार में बादशाह बिल्डिंग के पास भागचंद जी सीरिया जी की एक बिल्डिंग है जो जर्जर अवस्था में थी। वो 3:30-4 बजे के बीच गिर गई और कोई जनहानि नहीं हुई है। नोटिस नहीं दिया? नहीं, नोटिस नहीं दिया। कोई जनहानि नहीं हुई है।